बहु पैपिया पकड़ी। हाँ हाँ आई गेन हाँ लाई था अरे वही कहाँ गए रे, मसाला नहीं मांगे हन। अब पैपिया पकड़। अच्छा आई था पागल ना पकड़ी। अरे यहाँ कहाँ आई गए बहुत इतना जल्दी रे, तो नीचे जा जाई था तो चिल्ला ना यार। जैसे जैसे कूद जा। अरे यार हटो। अरे का बताई, खास देख काम कर में पहुंच जावे। कहाँ गए वो बीड़िया दे बीड़िया भाई। अरे सुनी था कि एक पिया खसिया ठीक हो जाता। कुछ नहीं ठीक हुआ था, खांसी पता नहीं कौन खांसी हुआ तो कब्बो नहीं ठीक हुई। ले बहाई दे। हाँ पकड़। कहाँ गए अरे वही कहाँ चला गए? लुंगिया फंस गए यार। अरे कर तो अलग ही चला था बाबू। उतर कहाँ गए बाबू? अरे यहाँ वाह ऊपरा पहुंच गया तुअर कौन खांसी हुआ? अरे वो कमो रोक दिया, यहाँ के कमो तो चले दे। हमारी गलती है यार। हमार गलती है, पता नहीं को मेरे खांसे थे। उतर पैसा जरूरी नहीं तो छोड़ दी काम हो। हाँ तुअर जानी था। उतर। कैसे उतरी? चाहे जैसे उतर। रुक जाओ। ये कहाँ आए गए यार? तुम्हें कहो खासो तब उतरबो। खासो तब उतरबो तो एक काम करी, यहाँ के नाई पे जमवाओ, गिट्टी भर लाओ, गिट्टी काम स्टार्ट करी हम। अच्छा गिट्टिया। हाँ जा वो चालू करी हम। जा चलो। रोम भाइयों। अरे भर भे बाबू गिट्टिया। हाँ लाई था ले आई गए। अरे कई बार मुँह पहुंच गए बाबू। लाओ कहाँ गए? अरे यार रहीम लेके चला गया, जल्दी दौड़ आ बाबू। पता नहीं कौन खांसी हुआ कर ला। कहाँ गए? वह नाला पे गए, फिर खड़ा हो गए। आ बाबू ते तो लाल किले गए, उड़ी गए। पकड़ा आया ये सारे गिट्टिया को मसलो भाई तो गिट्टिया लाओ। अरे हम सार लेबर बनाई दी सो। लागी ना गिट्टिया मसलो बनाई ला। लेबर बनाई दी थी। अरे नीचवा कहाँ आई गए हो यार? हूँ एकदम से। अच्छा भाई चलो बेहोश हो गए, हम जाए खाना खाए, तब तक की होश में आएगी। चलिए भैया।